बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स, आज हम अमरूद से एक घरेलू टोटका बनाएंगे। पुरानी से पुरानी खांसी बच्चों को हो या बड़ों को हो, ये टोटका आप बना के इसकी दवाई बना के आप मेडिसन के तौर पर आप इस्तेमाल करें, आपको बहुत अफाका होगा इंशाल्लाह। ये हमने अमरूद जो है इसको अच्छी तरह जला लेना है। इसके छिलके को ऊपर वाले को आप आग पर रख कर इसको अच्छी तरह जला लें। चूल्हे पे रख लें, कोयले पे रख लें, जो चीज़ आपको आसानी से अवेलेबल हो अमरूद के छिलके को जलाने के लिए, वो आप इस्तेमाल कर लें। माशाल्लाह बहुत आज़मूदा फार्मूला है, बहुत आज़मूदा नुस्खा है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक बहुत शफा देंगे इंशाल्लाह। खांसी का बहुत ही सादा और बहुत ही कम बजट, कम खर्च नुस्खा है। इंशाल्लाह इससे बहुत अफाका, बहुत आराम मिलता है। पुरानी से पुरानी खांसी भी इससे ठीक हो जाती है। ऐसा ज़बरदस्त और अच्छा नुस्खा है और बहुत सादा भी। लें व्यूअर्स, अमरूद का छिलका तकरीबन हर तरफ से अच्छी तरह जल चुका है। ये गर्म होगा, इसलिए चम्मच की मदद से हम इसको गरम को ही अच्छी तरह पीस लेंगे। आप किसी भी लकड़ी के पीस के ऊपर, कटिंग बोर्ड के ऊपर आप इसको अच्छी तरह चम्मच की मदद से पीस लें। इसको पाउडर की शक्ल में बना लें। अमरूद को जो हमने चूल्हे पे आग पे अच्छी तरह जला लिया था, उसको हमने अब चम्मच की मदद से अच्छी तरह पीस लिया है। देखें माशाल्लाह, देसी दवाइयों से, वलैती दवाइयों से अगर आराम ना आए खांसी का, तो ये टोटका जो है बना के इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह अल्लाह पाक शफा देंगे। हर किस्म की खांसी में शफा बख्श है अल्हम्दुलिल्लाह। खुशक खांसी हो, बलगम वाली, रेशे वाली खांसी हो, ये नुस्खा बना के इस्तेमाल करें तो अल्लाह पाक शफा अता फरमाएंगे। लें व्यूअर्स, यहाँ पाउडर जो है बिल्कुल बारीक हो गया अमरूद का पाउडर। सिर्फ दो चीज़ों से ये मेडिसन जो खांसी की घरेलू टोटका, घरेलू नुस्खा जो है वो तैयार हो जाता है। ले व्यूअर्स, खालस शहद जो है, खालस शहद एक बड़ा टेबल स्पून आपने भर के इस पाउडर में, जो अमरूद को जला के पाउडर बनाया है, उसमें आपने डाल के अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। माशाल्लाह, बस शर्त इसमें यही है कि शहद आपको खालस मिले। शहद खालस होगा तो ये फार्मूला जो है, ये नुस्खा जो है इंशाल्लाह वर्क करेगा। अल्लाह पाक पुरानी से पुरानी खांसी, सहत खांसी, खुशक खांसी या बलगम वाली, रेशे वाली खांसी, उससे अल्लाह पाक शफा देंगे, आराम आएगा आपको। लें व्यूअर्स, शहद को अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब आपने इसका 1 टेबल स्पून सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम को खाना है। तो इंशाल्लाह इस घरेलू नुस्खे से आपको बहुत शफा मिलेगी, आराम आएगा। कलर पे ना जाएं, इसको मेडिसन समझ के इस्तेमाल करना है। व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की छोटी सी काविश। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।